लाउडली बोलेंगे वन टाइम, गंगे भैया की जय। ओके टीम फॉरवर्ड। चलाओ चलाओ एक साथ रुकना नहीं है, रैपिड में कंटिन्यू रोइंग करना है। Yes, forward. Okay, stop. कैसा था रैपिड भाई? अच्छा लगा, बहुत बढ़िया। भी बढ़ गए। बताइए पकड़ लो, बैलेंस तो भी खाना होगा। चलाओ फॉरवर्ड। भाई चलाओ एक साथ, थोड़ा फास्ट रोइंग करो सारे के सारे। चलाओ। पकड़ लिया। मार जल्द। वो गिर गया आपका। अरे यार चलो नेक्स्ट रैपिड आ रहा है अभी आपका। रैपिड का नाम है इनिशिएशन। ये ब्रह्मपुरी वालों का फर्स्ट रैपिड पड़ता है इधर से। नॉर्मल ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। चलाओ फॉरवर्ड, कम ऑन फॉरवर्ड। धीमो ने फास हाकोन तो नो पड़े, धीमो हाकोन तो पड़े। इसमें फिर जरूर आराम से ले डंडे इधर पहले राफ्टिंग का पूरे पार हो गया। Okay, stop. तो हम अंदर ले जाओ थोड़ी सारे अबे यार। ओके स्टॉप। स्टॉप अभी स्टॉप। चलो फॉरवर्ड।
ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। लो भैया। क्या हो गया भाई, तीन कमजोर लग रही है। चलो लगाओ पावर। ओके स्टॉप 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 स्टॉप। चारों धाम हो गए यहीं पे। चलो भाई लास्ट रैपिड है आप लोगों का। रैपिड का नाम है हिल टर्न। हाँ जी, नॉर्मल सा रैपिड है, थोड़ा पत्थर वाला है। थोड़ा सा पत्थर वालों से शांत दिखे। रैपिड के बाद भर लेना। रैपिड के बाद भरना। अले चल बस भाई वचन થઈ જાય मामा। चलो वन टाइम बोले लाउडली गंगे मैया की जय। कम ऑन फॉरवर्ड। चलो छह वो तो चलता है कि चलता नहीं? चलता है, दो ही चलता है। दो में फिर पैडलिंग कौन करेगा? आधा भी चलना पड़ता है। 4 5 6 तो हाँ 4 5 चलाओ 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 चलाओ। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। देखो को सारे बाय। चलो बाय बाय कर दो एक तरफ। मजा आया ना रैपिड में? बहुत अच्छा था। जो लाउडली बोलेंगे वन टाइम गंगे भैया की जय। तो दीदी पोरो છે દુબર કો પોરો થઈ ગયો। अमन આટો देख लो રૂપિયા બહુ લાગે।